जबूर 103 सौ तीन अ मेरी जान खुदावंद को मुबारक कह और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक कहे ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक कह और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है वो तेरी जान को हलाकत से बचाता है वो तेरे सिर पर शफकत और रहमत का ताज रखता है वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करता है तू औकाब की मानंद असरे नौ जवान होता है खुदावंद सब मजलूमों के लिए सदाकत और अदल के काम करता है उसने अपनी राहें मूसा पर और अपने काम बनी इसराइल पर जाहिर किए खुदामंद रहीम और करीम है कहर करने में धीमा और शफकत में गनी वो सदा झिड़कता ना रहेगा वो हमेशा गजबनाक ना रहेगा उसने हमारे गुनाहों के मुआफिक हमसे सलूक नहीं किया और हमारी बदकारियों के मुताबिक हमको बदला नहीं दिया क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद है उसी कदर उसकी शफकत उन पर है जो उससे डरते हैं जैसे पूर्व पश्चिम से दूर है वैसे ही उसने हमारी खताएं हमसे दूर कर दी जैसे बाप अपने बेटों पर तरस खाता है वैसे ही खुदावंद उन पर जो उससे डरते हैं तरस खाता है क्योंकि वो हमारी सरशस्त से वाकिफ है उसे याद है कि हम खाक हैं इंसान की उम्र तो घास की मानिंग है वो जंगली फूल की तरह खिलता है कि हवा उस पर चली और वो नहीं और उसकी जगह उसे फिर न दिखेगी लेकिन खुदावन की शफकत उससे डरने वालों पर अजल से अब तक और उसकी सदाकत नस्ल दर नस्ल है यानी उन पर जो उसके अहद पर कायम रहते हैं और उसके कवानीन पर अमल करना याद रखते हैं खुदा ने अपना तख्त आसमान पर कायम किया है और उसकी सल्तनत सब पर मुसलित है अय खुदावंत के फरिश्तों, उसको मुबारक कहो तुम जो जोर में भड़कर हो और उसके कलाम की आवाज सुनकर उस पर अमल करते हो खुदावंत के लश्करों, सब उसको मुबारक कहो तुम जो उसके खादिम हो और उसकी मर्जी बजा लाते हो अये खुदावन की मखलूकत सब उसको मुबारक कहो तुम जो उसके तसलत के सब मुकामों में हो अ मेरी जान तू खुदावन को मुबारक कह